They showed up to say I can't find myself. I'm totally lost. इस धार्मिक स्थल को जो सौगात मिली, इसमें कितना धनराशि आवंटित हुई है, वो कितना इसमें कार्य किया जाएगा, किस किस पटल पे इस पे काम होगा, क्या सौंदर्यीकरण होगा? 3,84,17,000 रुपये कुछ से स्वीकृत हुआ है और इसमें निर्माण होना है। तो जो श्रद्धालु लोग जाते हैं उनको रुकने की व्यवस्था, आश्रम बनेगा और दूसरा है सीसी रोड बनेगा जी, जो तीसरा प्रकाश व्यवस्था होगी और चौथा घाट बनेगा नदी पे। शर्मा से भेंट की, समय समय पे भैरव मंदिर का इतिहास उनके बार बार संज्ञान में लाया गया और ये प्रदेश में पहला जनपद है, हर जिले में एक नगर पालिका और एक नगर पंचायत को ही बंधन योजना के तहत धनराशि मिलनी थी, लेकिन जनपद जालौन में 2 नगर पंचायत और 1 नगर पालिका को। हम चूंकि उस पर्दे के पीछे नहीं जाना चाहते हैं, न हम कुछ कहना चाहते हैं, ये भैरव बाबा की केवल असीम अनुकंपा है कि जो हमारा नाम उसमें शामिल हो गया, वरना एक दिन तो जिलाधिकारी महोदय ने भरी बैठक में कह दिया था कि कौच और कोटरा, अध्यक्ष जी के सामने कहा था कौच और कोटरा बंधन योजना के तहत स्वीकृत हैं। तो अध्यक्ष जी बाहर निकले और बोले कि कहा गया कि ऐसा हो गया है। हमने कहा बाबा कृपा करेंगे, बाबा ने कृपा की, माननीय योगी जी के संज्ञान में आया, माननीय A.K. शर्मा जी, हम A.K. शर्मा जी के बहुत बड़े आभारी हैं कि उन्होंने कहा कि नहीं, मंदिर इतना प्राचीन है तो इसको लीक से हट करके इसको सबसे पहले हम इसमें सम्मिलित करेंगे। और उन्होंने रामपुरा नगर के ऊपर और क्षेत्र के ऊपर बड़ा उपकार किया है। उन्हें बताया गया कि हमारे यहाँ हर रविवार को जो भैरव जी का दिन मनाया जाता, उस दिन 2-2.5 हजार भक्तों का वहां अनवरत पूरे दिन वहां पे उनका भंडारा चलता है। और भंडारा कैसे चलता है, ये भंडारा करने वाले लोगों को भी पता नहीं है कि कहां से हमारा ये सब होता है, कहां से खाद्यान्न आता, कैसे पैसा आता, कहां चढ़ो। भैरव भक्त के नाते आप प्रतिनिधित्व करें अपने सभी साथियों का, मंच पर आए। अब चूंकि एक बड़ी जिम्मेदारी है कार्तिकेय महाराज की, तो उनको वो जहां हैं वहीं से हम उन्हें मंच ग्रहण करने का उनसे अनुरोध करते हैं कि वहीं से वो मंच को ग्रहण करें। हमारे जो कर्मचारी है पीछे कुर्सियां खाली हैं, आके बैठ जाए, अगर कोई अतिथि आ जाएगा तो उठ के उन्हें कुर्सी दे देना। इधर आ जाए कुछ पूज्य भैरव सरकार के संत जी आश्रम से आए, उनसे अनुरोध करेंगे कि मंचासीन हो। विश्व हिंदू परिषद के प्रदेश स्तर के पदाधिकारी अनुकंपा से भैरव मंदिर के सर्वांगीण विकास को लेकर करीब 1,84,00,000 रुपए की धनराशि अवमुक्त हुई है।